बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दरियाओं की ताज़ा तरीन अपडेट में आप सभी को वेलकम करते हैं। नाजरीन, रात गए दरियाए चनाब में भी पानी की सतह में इजाफ़ा हुआ है, इसी तरह दरियाए सतलुज में भी इजाफ़ा हुआ है। तमाम तर अपडेट मैं इसी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जो भी अपडेट है वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। दरियाए सिंध से स्टार्ट करते हैं। दरियाए सिंध में सकरदो पर पानी का अखराज 1,02,900 क्यूसेक है। प्रताप ब्रिज पर 1,51,200, बिशाम पर 1,77,300, तरबेला डैम पर इस वक्त पानी का अखराज 1,63,200 है। काबुल पर 69,100 है। कालाबाग पर इस वक्त पानी का अखराज 1,77,071 है। चश्मा बिराज पर इस वक्त पानी का अखराज 2,46,381 है। यहाँ पर पानी की सतह मज़ीद बुलंद हो सकती है और निचले दर्जे के सैलाब का खदशा है। तौसा बिराज पर इस वक्त पानी का अखराज 2,03,699 है। और तौसा बिराज पर आने वाले 10 से 12 घंटों में पानी की सतह 3 लाख के ऊपर तक जा सकती है। रात गए डीजी खान के जो भी नदी वो हैं एरियाज़ हैं, ख़ासकर तौसा के एरियाज़ हैं, पहाड़ी एरियाज़ हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा हद तक बारिशें हुई हैं और तमाम नदी नालों में इस वक्त तुग़यानी है। गुड्डू बिराज पर इस वक्त पानी का अखराज 1,46,000 है। सखर पर 75,000 है। दरियाए नीलम झेलम की बात करें तो मुजफ्फराबाद से इस वक्त पानी का अखराज 15,700 है। डोमिल पर 14,400 है। चटरकलास पर 38,400 है। आज़ाद पतन पर 41,950 है। कोटली से 3,000 है। बंगला डैम पर इस वक्त पानी का अखराज 18,000 है। दरिया चनाब मराला पर कल से FFD ने वार्निंग जारी की थी कि यहाँ पर पानी की सतह जो है 1,60,000 तक जा सकती है, लेकिन रात गए जो है इसमें डबल इजाफा हुआ है। कल ये 20-24,000 तक यहाँ पर पानी का अखराज था, लेकिन इस वक्त मराला पर जो पानी का अखराज है वो 43,630 है। खानकी पर 24,900 है। कादराबाद पर 27,706 है। त्रिमो पर इस वक्त 5,000 क्यूसेक पानी का अखराज हो रहा है। रावी जस्टर में भी कल से पानी की सतह में इजाफा हो रहा है। यहाँ पर 6,353 क्यूसेक पानी का अखराज है। हालांकि कल के रोज़ यहाँ पर पानी का अखराज 3,000 था। शादरा पर इस वक्त 17,800 है। बलूकी पर 4,160, सिधनई पर 5,949। दरियाए सतलुज गंडा सिंगवाला पर भी पानी की सतह में कल से बुलंदी नज़र आ रही है। कल यहाँ पर पानी का अखराज जो था वो 2,000 क्यूसेक था, लेकिन अब जो है ये 5,000 क्यूसेक के लगभग पहुँच चुका है। गंडा सिंगवाला इस वक्त जो पानी का अखराज है वो 4,900 है। सुलेमान की पर 6,900 है। इस्लाम पर 6,600 है और पाइनत पर 16,000 है। नाज़रीन, ये थी आज के हवाले से अहम तरीन अपडेट। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।